गाइस कल की वीडियो में आपने सिर्फ सब्सक्राइब किया, लाइक तो किया ही नहीं। मतलब कि गाइस सबका लाइक ज्यादा आता है और सब्सक्राइबर कम आते हैं, लेकिन आपने मेरे में तो उल्टा ही कर दिया। गाइस आप इतना स्पीड में सब्सक्राइब कर रहे हो कि मुझे तो लगता है मेरा 50,000 सब्सक्राइबर बहुत जल्द हो जाएगा। गाइस आपको थैंक यू सो मच, इतना स्पीड में मेरे चैनल को आप ग्रो कर रहे हो। बस आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक कर दो। और गाइस कल की भी वीडियो में बहुत कम लाइक आए, तो प्लीज गाइस उस वीडियो को भी जाके लाइक कर देना। गाइस अगर आपके मोबाइल में अभी 8 बज के कुछ मिनट हो रहा है, तो अगर आप उस वीडियो को जाके अभी लाइक करते हो तो मैं देख पाऊंगा, क्योंकि गाइस मैं 8 से 9 बजे तक आप लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जो करते हो मैं उसे ही देखता हूँ। तो गाइस इस वीडियो को लाइक करना भूलना नहीं, क्योंकि आपका ही लाइक करने से हमारा चैनल अभी ग्रो हो रहा है। तो चलो गाइस अब मैं बताता हूँ कि मैं इसे ही क्यों बना रहा हूँ। क्योंकि गाइस मैं आज सोच ही रहा था कि मैं आज ड्राइंग में क्या बनाऊँ, तभी मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट कर दिया। गाइस मैं आपको इसका नाम नहीं बता पा रहा हूँ, क्योंकि गाइस इसका नाम मैं बार बार खुद भूल जाता हूँ, लेकिन आपको इसका नाम पता होगा, क्योंकि